समझ की बात है। बाबा ने जैसे उपाय बताया, जब तुम्हारा मन अस्वस्थ है 5 स्वरूप की ड्रिल करो, स्वस्थ हो जाएगा। तब तक करो जब तक मन शांत ना हो, मन स्वस्थ ना हो, बुद्धि स्थिर ना हो, संस्कार दिव्य इमर्ज ना हो। और जब तुम्हारा मन खुशमिजाज हो जाए, याद में बैठो। सकाश कब देना चाहिए? जब तुम बेहद खुश हो, तब सकाश देना चाहिए। उदासी में सकाश दोगे तो उदासी मिलेगी सबको।